खाँसी चाहे कितनी भी पुरानी हो तुरंत ठीक हो जाएगी इसको एक बार लेने से ही। तो आपको मैं बहुत ही पुराने ज़माने का घरेलू उपाय बता रही हूँ। आपको 4-5 अमरूद के पत्तों को अच्छे से धो करके 1 गिलास पानी के अंदर डाल देना है तोड़कर। थोड़ा-सा उसमें आपको अदरक कस करके डाल देना है और 1 दालचीनी का टुकड़ा भी इसके अंदर आपको डाल देना है। गैस पर इसे अच्छे से पकने के लिए रख दीजिएगा। थोड़ा-सा हल्दी पाउडर डाल दीजिएगा इसमें और इसे आप जब तक पकाएँ तब तक ये पानी आधा नहीं हो जाता है। ये बहुत ही पुराने ज़माने का है जो हमारी दादी-नानी हमें दिया करती थी। उन्हीं का बताया हुआ घरेलू नुस्खा आपके सामने शेयर कर रही हूँ। थोड़ा-सा हमें इसमें गुड़ डालना है, गुड़ को डाल करके अच्छे से पका लेना है और जब ये अच्छे से पक जाए तब हमें इसे छान लेना है। एक बार लेने से ही आपकी खाँसी ऐसे छूमंतर हो जाएगी जैसे खाँसी कभी हुई ही नहीं थी। एक बार आप भी इसे ज़रूर लेकर के देखिए, बहुत ही अच्छा